अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन करामी, जम्मू और कश्मीर में मौसम फिर बदलने वाला, गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि जम्मू और कश्मीर में मौसम एक बार फिर करवट लेने जा रहा है और आने वाले दिनों में कई इलाकों में बारिश, गरज चमक और तेज़ हवाओं की सूरत हाल देखने को मिल सकती है। महकमा मौसमियात ने लोगों को बदलते हुए मौसम के दौरान मोहतात रहने का मशवरा दिया है, ख़ास तौर पर इन इलाकों में जहां पहले से पानी जमा होने, अचानक सैलाब या लैंड स्लाइडिंग का खतरा मौजूद रहता है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि महकमा मौसमियात मरकज़ श्रीनगर की जानिब से जारी ताज़ा पेशनगोई के मुताबिक खित्ते में अगले चंद दिनों के दौरान मौसम में उतार चढ़ाव जारी रहने का इम्कान है। बाज़ इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है, जबकि कुछ मुकामात पर दरमियानी से शदीद बारिश के साथ अचानक तेज़ बारिश भी देखने को मिल सकती है। इस दौरान आसमानी बिजली और गरज चमक के वाक़ात भी सामने आने का इम्कान है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि महकमा मौसमियात ने तेज़ हवाओं के हवाले से भी खबरदार किया है। बाज़ मुकामात पर हवाओं की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर फी घंटा तक पहुंच सकती है, जबकि अलग थलग मुकामात पर हवा के झोंके 60 किलोमीटर फी घंटा तक चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। ऐसी सूरत हाल में बिजली की तारों, कमज़ोर तामीरात, दरख्तों और खुले इलाकों के करीब मौजूद लोगों को खसूसी एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि बारिश के साथ साथ पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा भी बढ़ सकता है। महकमा मौसमियात ने हसास मुकामात पर रहने वाले लोगों को मोहतात रहने का मशवरा दिया है। शदीद बारिश के दौरान नदी नालों और दरियाओं के करीब जाने से गुरेज करना भी ज़रूरी होगा, क्योंकि अचानक होने वाली तेज़ बारिश के नतीजे में पानी की सतह तेज़ी से बढ़ सकती है। वहीं गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान भी जम्मू और कश्मीर के कई इलाकों में बारिश वो रिकॉर्ड की गई। अगर बात करें चिनाब वली डोडा की, तो इस वक्त भी बारिश बहुत तेज़ी से वो बरस रही है। वहीं पुंछ और राजपुरा मंडी सबसे ज़्यादा मुतासिर रहा, जहां 41 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। वहीं कटरा में 39 मिलीमीटर, जबकि गुलमर्ग में 14.2 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। वहीं अगर कश्मीर डिवीज़न में वो दर्जा हरारत भी मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ रहा है। यानी श्रीनगर में कम अज़ कम दर्जा हरारत 21 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि काजीगुंड में 19.4 डिग्री रहा। वहीं अगर बात करें पहलगाम में कम से कम दर्जा हरारत 16.4 डिग्री और गुलमर्ग में 12.5 डिग्री सेल्सियस वो रिकॉर्ड हुआ। वहीं अगर बात करें जम्मू डिवीज़न की, तो मैं आपको बता दूं कि जम्मू डिवीज़न की में शहर में कम से कम दर्जा हरारत 23.8 डिग्री सेल्सियस वो रिकॉर्ड किया गया। वहीं कटरा में 22 डिग्री, जबकि कठुआ में 24 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं मैं आपको बता दूं कि मौसम की ये सूरत हाल सिर्फ मुकामी लोगों के लिए ही नहीं, बल्कि जम्मू और कश्मीर का सफ़र करने वाले मुसाफिरों और सयाहों के लिए भी अहम है। यानी पहाड़ी इलाकों की जानिब सफ़र करने वाले अफराद को मौसम की ताज़ा सूरत हाल पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि शदीद बारिश के दौरान बाज़ सड़कों पर पानी जमा होने, मिट्टी या पत्थर गिरने और ट्रैफिक मुतासिर होने का इम्कान रहता है। वहीं महकमा मौसमियात ने आवाम को मशवरा दिया है कि ख़राब मौसम के दौरान गैर ज़रूरी तौर पर खुले इलाकों में जाने से गुरेज करें और आसमानी बिजली के वक़्त महफूज मुकामात पर रहें। ख़ास तौर पर बच्चों और बुज़ुर्गों को शदीद गरज चमक के दौरान बाहर जाने से रोकना बेहतर होगा। अब सबसे अहम बात यह है कि आने वाले दिनों में बारिश की सूरत हाल कब ज़्यादा फाल रह सकती है।
तो मैं आपको बता दूं कि मौसमियात के मुताबिक 20 से 24 अगस्त, जी हाँ 20 से 24 अगस्त तक जम्मू और कश्मीर में वक्फे से बारिश और गरज चमक का सिलसिला जारी रह सकता है। इस दौरान बाज़ मुकामात पर दरमियानी से शदीद बारिश हो सकती है। वहीं अगर बात करें 23 से 24 अगस्त को जम्मू डिवीज़न के कई इलाकों में बारिश की सरगर्मी निस्बतन ज़्यादा वसी रहने का इम्कान है, जबकि कश्मीर के कई इलाकों में भी बारिश मुतवक्किल है। यानी अगर आप जम्मू और कश्मीर के किसी ऐसे इलाके में रहते हैं जहां पानी जमा होने, सैलाब या लैंड स्लाइडिंग का खतरा रहता है, तो आने वाले दिनों में खास एहतियात करें और महकमा मौसमियात की ताज़ा पेशनगोई पर नज़र रखें। मौसम की बराह रास्त मालूमात के लिए सरकारी मौसम ऐप से भी मदद ली जा सकती है। या नाज़रीन, अगर आप इस तरह की और भी न्यूज़ देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, शुक्रिया।